अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप? उम्मीद है अल्लाह के फ़ज़ल व करम से बिल्कुल खैरियत से होंगे, ठीक-ठाक होंगे। अच्छा, आज मैं इस वक़्त सीवीओ में हूँ और आज संडे का दिन है और संडे का दिन होने की वजह से यहाँ पर बहुत ज़्यादा रश है, पब्लिक बहुत ज़्यादा आई हुई है और पब्लिक बहुत ज़्यादा एन्जॉय कर रही है। कोई ग्रुप की शक्ल में म्यूज़िक के ऊपर डांस कर रहे हैं और कोई कैमल राइडिंग और हॉर्स राइडिंग कर रहे हैं। तो आप भी ये वीडियो एंड तक देखें, उम्मीद है कि बहुत ज़्यादा एन्जॉय करेंगे। तो आ जाएँ मेरे साथ, स्टार्ट करते हैं आज सीवीओ की सैर, आ जाएँ मेरे साथ। टाटा।